अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाऊंगी एक कहवा जो कि नज़ला ज़ुकाम बुखार जो आजकल बहुत फैला हुआ है, इसके लिए बहुत मुफीद है। ये मेरा ख़ुद का आजमाया हुआ है। इसे 2-4 दफ़ा पीने से आपकी खांसी काफ़ी हद तक खांसी में आराम आ जाता है और नज़ले में भी बहुत ज़्यादा आराम आ जाता है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए 2 कप मैंने पानी चूल्हे पे उबालने के लिए रख दिया है। इसमें 1/4 टीस्पून मेथी दाना, 1/4 टीस्पून कलौंजी और 1 सब्ज़ इलायची, 1 दालचीनी का टुकड़ा। अब ये सब चीज़ें डाल के मैं इसको 2-3 मिनट यहाँ खूब अच्छी तरह पकाऊंगी। इसमें इस सब चीज़ों का खूब अच्छा सा फ्लेवर आ जाए और अच्छी तरह इसमें ये पक जाए। तो चमचे की मदद से इसको चलाते रहेंगे। तो इसका रंग चेंज होने तक हम इसको पकाएंगे दरमियानी आंच पे। तो अब ये इसका रंग चेंज हो चुका है और ये 2-3 मिनट हो चुके हैं इसको पकाते हुए। तो बस अब चूल्हे को ऑफ़ करेंगे और इसको प्यालियों में निकाल लेंगे। तो ये खांसी नज़ले ज़ुकाम के लिए बहुत ही अच्छा कहवा है। आजकल मौसम भी ऐसा है, उसमें आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करें। तो अब मैं इसे कपों में निकाल लूँगी, छलनी से इसको छान लेंगे। और आप अगर फीका पी सकते हैं तो फीका पी लें, लेकिन इसमें शहद मिला लें तो और ज़्यादा मुफीद हो जाता है ये। तो मैं इसमें शहद मिलाऊंगी, चीनी इसमें नहीं मिलाएंगे। तो इसमें 1 टीस्पून मैं दोनों प्यालियों में शहद मिलाऊंगी। शहद का आप लोगों को पता है कि शहद ख़ुद भी एक बहुत मुफीद चीज़ है। और इस कहवे में जितनी भी चीज़ें डाली हैं वो सब बहुत मुफीद हैं। कलौंजी तो आपको पता ही है कि मौत के सिवा हर बीमारी का इलाज है कलौंजी में। तो कलौंजी तो इतनी सेहतमंद चीज़ है। तैयार है हमारा ये कहवा नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए। तो मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी, इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। आजकल मौसम बदल रहा है तो ये बीमारियाँ खांसी बहुत फैली हुई है, तो उसके लिए बहुत मुफीद है। तो चलें, मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों, रिश्तेदारों और ग्रुप में। नीचे जो लाल निशान है उसको दबा दें, ऊपर घंटी के निशान को ऑल पे दबा दें। फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक कीजिए। इंशाल्लाह फिर हाज़िर होंगे किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।